बहुत से लोगों को यह अंधविश्वास है कि खुली आंख से छींकने पर आंखें बाहर आ जाती है, लेकिन बायोलॉजिकली ऐसा संभव नहीं है। तो इसका कारण मैं आपको बताता हूं। पहला कारण है, छींकते समय नाक से 160 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा निकलती है और आंख बंद होने से नाक से निकलने वाले धूल के कण और कीटाणु आंख में जाने से बच जाते हैं। इसका दूसरा कारण है कि नाक व आंख को कंट्रोल करने वाली नसें पास में होती है, जैसे ट्राइजेमिनल नर्व। तो छींक का संकेत जैसे ही आता है, हमारी पलकें हमारी आंखों को बंद कर देती है। हालांकि सचेत प्रयास से ऐसा संभव है। तो उम्मीद है आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा। इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। थैंक यू।